एक ऐसा शब्द है जो हर किसी के जिंदगी में होता है। लड़ाई में हर कोई चाहता है कि वो जीते और सब कुछ हासिल करे। सदियों से लड़ाई में जो जीतता है उसको तो सब कुछ मिल ही जाता है, लेकिन जो हार जाता है वो अपना सब कुछ गवा देता है। यहाँ हर पल लोग लड़ते हैं अपने आप से, पता नहीं जीतना किससे है। लेकिन मेरी लड़ाई आज जीतने के लिए नहीं बल्कि हारने के लिए है, क्योंकि जिंदगी की लड़ाई अकेले ही लड़नी पड़ती है। लोग सिर्फ नसीहत देते हैं यहाँ, साथ नहीं। अपना जख्म हर किसी के सामने जाहिर मत करो, क्योंकि मरहम हो ना हो, नमक हर घर में जरूर होता है। राम राम राम, उठो, आंखें खोलो, देखो मैं आ गई हूँ। चलो अब जल्दी से उठ जाओ। अरे तुम आ गई, सॉरी थोड़ा थक गया था, पता नहीं आंख कब लग गया। राम इतना पागल मत बनो, सब कुछ भूल क्यों नहीं जाते हैं? क्यों? ये पागलपन नहीं, ये है लड़ाई इस समंदर के साथ, ये लहरों के साथ। समुंदर से जीत के क्या मिलेगा तुम्हें? पता नहीं जीतने से क्या मिलेगा, लेकिन इतना पता है हारने से तुम जरूर मिलोगी। अगर पता है हारने से मैं मिलूंगी, तो हर साल इसी दिन समुंदर के साथ क्यों लड़ाई करते हो? क्योंकि इसी दिन ही तुमको मुझसे छीन लिया था ये समंदर, तुम्हें याद नहीं? उस दिन हमारा पहला एनिवर्सरी था। जानती हूँ, सब जानती हूँ, मैं देखी हूँ तुम्हें रोते हुए, पागलों जैसे मुझे ढूंढते हुए, लेकिन अब ये लहरों के साथ लड़ाई करके क्या मिलेगा तुम्हें? थक जाते हो तुम, देखो अपना हालत क्या बनाया तुम्हें। तुम और मैं, हम चाहने से भी यहाँ वापस नहीं आने वाले। ऐसे मत बोलो, मैं तो हर साल इसी दिन के इंतजार में रहता हूँ इस समंदर के साथ लड़ाई करने के लिए। जब हार जाता हूँ तो थक जाता हूँ और इसके ठंडी ठंडी रेत में थोड़ा सो जाता हूँ, फिर तुम आती हो आज के जैसा। तुम्हारे ये कुछ पल की मौजूदगी के लिए मैं एक बार क्या बार बार लड़ाई करने के लिए तैयार हूँ। लड़ाई कर भी सकता हूँ और बार बार हार भी सकता हूँ, क्योंकि मेरी बेटर हाफ तो तुम ही हो ना। और वो समंदर को देखो देखो हर बार की तरह जीत के भी वो हार जाता है और मैं हार के भी जीत जाता हूँ। उससे बिछड़े तो मालूम हुआ मौत भी कोई चीज थी, जिंदगी वो थी जो उसकी महफिल में गुजारा है।
तकलीफ तो जिंदगी ही देती है, मौत को तो यूं ही लोग बदनाम करते हैं।